हेलो गाइस, माय नेम इज शुभम वर्मा एंड यू आर सो वाचिंग शुभम सोनी ब्लॉग। सो फ्रेंड, काफ़ी दिन बाद हम लोग ब्लॉग शूट कर रहे हैं, जो कि ब्लॉग हम लोग का बीच में आना चाहिए लेकिन आया नहीं। तो इसलिए हम लोग ब्लॉग शूट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि घर के आसपास पूरी तरह से पानी लगा हुआ है। सो चलते हैं आगे और दिखाते हैं घर के आसपास का पूरा नज़ारा। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपने गेट पर। चलिए गेट को खोलते हैं और दिखाते हैं बाहर का पूरा नज़ारा कि रोड में पानी कैसे लगा हुआ है। देखिए, एक साइड का रोड ये है और एक साइड का रोड ये है, दोनों तरफ लगा हुआ है पानी। इसके वजह से कोई वीडियो ला नहीं पा रहे, हम लोग जा नहीं पा रहे हैं कहीं। समझ रहे हैं कहीं जाने का मतलब, ट्रैवलिंग करने का मतलब ये होता है कि ऐसे थोड़ी जाए। गाइस, आपने देख लिया और वीडियो के थंबनेल में आपको दिखा होगा जो मेरा घर है। चलिए मैं भी वो आपको भी दिखा देता हूँ। घर कैसा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सो फाइनली, अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, दबा के शेयर कर दीजिए। फिर अगले बार इससे भी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा।